आइए भैया, आज हम आपको बताते हैं कि लालू भाई ने ट्रेन में कितना काम किया। बहुत बढ़िया काम किया, बहुत तरक्की की। ये देखिए ट्रेन, ये देखिए ट्रेन। आप सोच सकते हैं बिहार का ट्रेन ऐसा होगा? कभी भी नहीं सोच सकेंगे। और अब हम लोग दरभंगा से पटना जा रहे हैं। तो यूँ समझिए कि पटना से दरभंगा जा रहे हैं और काफ़ी यहाँ पे रश उश लगा हुआ है। तो देखिए ट्रेन में इतना सस्ता टिकट करने के बावजूद काफ़ी आदमी लोग बैठा हुआ है और बहुत ही प्रॉफिट मिल गया है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये गंजा सोया हुआ है, ऐसे सोया हुआ है जैसे दरभंगा नहीं पटना जा रहा है। हालांकि जाएगा सारा भरा, हमको पता है वहीं हुआ रहता है जो राम मंदिर के साथ इसका एक खौली है, उसी में रहता है। और ये देखिए, ये देखिए, अभी जा रहे हैं सब लोग एकदम खामोशी से बैठे हैं। बिहार के लोग कितने खामोश और अच्छे लोग होते हैं कि बिल्कुल एकदम आराम से सफ़र करते हैं। ये देखिए, ये औरत बैठी है, ये अपना हिसाब किताब कर रही महीने का कि का खरीदना है का नहीं खरीदना। चाय का पत्ती भी दिख रही है आखिर कि चाय का पत्ती भी चाहिए। ये देखिए, अब थोड़ी देर में मेरा ख्याल है मधुबनी आएगा। हाँ, मधुबनी आएगा, नहीं समस्तीपुर तो उसके बाद आता है ना। तो पहले मधुबनी आएगा, ये दरवाज़ा यहाँ से खुलेगा, किवाड़ यहाँ से खुलेगा, उसके बाद मधुबनी आएगा। मधुबनी से फिर ये ट्रेन समस्तीपुर जाएगा और फिर लहरिया सराय होते हुए हाजीपुर और बला, कमथौल और पोखरटोला भी जाएगा। ये देखिए, देखिए, देख रहे हैं, ये सब देख रहे हैं, ये सब ये लालू भैया खुद बनवाया है, खुद अपने एकदम खड़े होकर बनवाया है। हाँ, एक एक डिज़ाइन, इसका जो डिज़ाइन है ना सब, ये रबड़ी देवी बनवाई है, आपको पता है? हाँ ना, एक एक बेचारा अपने जोरू से एक एक मशवरा करके चलते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, महिला आ रही है और बहुत तेज़ी से आ रही है। लगता है ये समस्तीपुर की रहने वाली। हाँ, ये समस्तीपुर ही उतरेगी। हाँ, उतर गई ना। हाँ, समस्तीपुर जा रही है। ये है वो जो है कर्मचारी साहब, ये उन्हीं की बहू है ना। बहुत अच्छी है अभिनेत्री। हाँ, अभिनेत्री भी है ये, बहुत ही बढ़िया काम करती है ये देखिए, देखिए अब अगला स्टेशन आ रहा है और अभी थोड़ी देर में बॉइल्ड डीम बेचने वाला आएगा, चनाचूर भी बेचने वाला आएगा और झटपट भी बेचने वाला आएगा। और बड़ा अच्छा आदमी है, हम जानते हैं उसको, बहुत अच्छा वो बेचता है बॉइल्ड डीम। एकदम बॉयल होता है उसका जो डीम जो है ना, एकदम बॉयल होता है। ये देखिए बोल रही है, अरे नहीं तो बॉइल्ड डीम बेचने वाली है। हाँ हाँ, बॉइल्ड डीम बेचने वाली है, समझिए कि बॉइल्ड डीम बोल रही है। तो फिर ये बॉइल्ड डीम बेचेगी अभी और फिर उसके बाद जब बॉइल्ड डीम बेच लेगी तो फिर वो अपने घर जाएगी और बच्चा के लिए तो खाना वाना लेके जाएगी। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ऐसा ट्रेन कहाँ होगा बताइए आप? ना कनाडा में होगा ना टोरंटो में होगा। ऐसा ट्रेन तो सिर्फ पटना और बिहार के लिए बना है लालू भाई। और ये देखिए जा रहे हैं अभी हम लोग। मेरा ख्याल है अभी हम लोग को मधुबनी आएगा, फिर समस्तीपुर आएगा और फिर लहरिया सराय भी आएगा। नहीं, समस्तीपुर तो गुजर गया, अभी उतरी थी ना महिला जो अभिनेत्री थी। हाँ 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 हाँ, उधर गए। ए भैया, ये बला कब आएगा? अभी आ जाएगा ना, काहे इतना परेशान है? बला ही जाएगा ना, थोड़ी ना थे पटना और वो दिल्ली जा रहे जा रहे हैं। वो देखो बोल भी रही थी, समझते नहीं हो यार। एक तो साला तुम लोग पढ़ा लिखा नहीं है बिहारी लोग यार। ये देखो बोल रही है तुमको इतने देर से आ जाएगा आ जाएगा आ जाएगा। ये देखिए दरवाज़ा कमाड़ खुल गया, कमाड़ खुला। और देखिए वो लिखा हुआ ओल्ड माने बुढ़ा, बुढ़ा माने लालू भाई। लालू भाई अपना नाम लिखवा के रखे हैं यहाँ पे। एक कमाड़ बंद हो गया और ये देखिए, ये देखिए, ये एक और उतरनी है। ये देखिए, इसको बहुत ही जल्दी है ना, चलती ट्रेन से कूदेगी लगता है। हाँ, लग ऐसा है जैसे चलती ट्रेन से कूदेगी। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये लगता है किवाड़ तोड़ के रहेगी। अरे नहीं, सर टिकट ही नहीं खरीदी है जी। इसको बताएंगे लालू भाई को कि यहाँ पे आप वो देखिए, वो देखिए, बोलिए अगला स्टेशन आ रहा है, आ रहा है। अब हम जाएंगे वहाँ पर, फिर वहाँ पर नजरा भी आएगा और ममता भी आएगा और मुजफ्फरपुर नहीं जाती है। अरे नहीं भैया, नहीं, मुजफ्फरपुर से तो जाती ही नहीं है, आप गलत ट्रेन में बैठ गए। भैया बताइए ना, बला कब आएगा? अबे आएगा ना, तो बहुत ही जल्दी, तो जल्दी है यार, करो। अबे रुक ना, रुकिए, रुक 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 रुक। हाँ रुक, आ जाएगा बला, आ जाएगा। बैठ बैठ बैठ, हम भी वहीं उतरेंगे। हम फिर बला से होकर दोबारा हम पटना जाएंगे और लालू भाई का शुक्रिया अदा करेंगे, बोलेंगे। ये देखिए लालू भाई की एक और मेहरबानी। ये देखिए, ये ऐसा नहीं लग रहा है कि कोई व्यक्ति यहाँ पे ट्रैवल नहीं कर रहा। लालू भाई इतना काम किए हैं ट्रेन पे, ना कि ट्रेन पे काम किए हैं बल्कि यहाँ के लोगों भी काम किया है। काला काला बिहारी साहब को सबको गोरा कर दिया है काम कर करके। अब क्योंकि मौसम अच्छा हो गया ना, मट्टी धूल नहीं लगता है चेहरे पे, तो सब बिहारी लोग काला से गोरा हो गया और मोटा मोटा भी हो गया। ये देखिए ना, ये जो जैसे वासीपुर में होता है ना, धनाबाद में जो फैजल खान दिखाया है, मुझौसा एकदम काला सा, लेकिन अदाकारी बहुत अच्छा करता है वो। हाँ, अब सब ऐसा ख़त्म कर दिया यहाँ पे दरभंगा और पटना में, सबको मोटा मोटा कर दिया, गोरा गोरा कर दिया लालू भाई। ये सिर्फ ट्रेन पे काम नहीं किया, लोगों भी बहुत काम किया, अब एजुकेशन पे काम करेगा।
हाँ, नीतीश कुमार तो बैठ के उसी का खा रहा है ना, सारा प्रोजेक्ट उसी का काम कर रहा है, उसी का फीता उता काट रहा है जो बनाए थे लालू भाई। हाँ, अब हम चलते हैं और देखिए अब लगता है बॉइल्ड डिम बेचने वाली, हाँ बॉइल्ड डिम बेचने वाली आ रही है। अब आप खरीदिए, चनाचूर खाइए, झटपट खाइए, खूब खाइए और मज़े ले लेके खाइए। देखिए देखिए दरवाज़ा खुलेगा और ये मोटो उतर जाएगी। ए उतर गए, ए उतर गए, ए रुक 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 रुक, ए ए रुक रुक रुक। वो देखिए ए चल रही ट्रेन चलने वाली, आजा आजा आजा, अरे आजा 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 आजा, ट्रेन चलने वाली, आजा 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 आजा। अरे नहीं आएगी, ये नहीं आएगी, लगता है ये कहीं और जा रही है। चलिए इसको जाने दीजिए और हमको भी अब इजाज़त दीजिए। अगली दफ़ा हम आपको लालू भाई के किसी और ट्रेन में बैठाएंगे, फिर दिखाएंगे कि लालू भाई और बिहार के लिए क्या क्या किए हैं।